हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू माय चैनल। भाई आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इन शॉर्ट जो है हम डिस्कस करेंगे ट्रांसमिशन के ऊपर। आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा कि हमारी गाड़ी में जो ट्रांसमिशन यूज़ होता है वो एक्चुअली होता क्या है, और 4 ऐसे मेजर सिम्टम्स मैं आपको बताऊंगा कि जो आपको बताएंगे कि नहीं, आपको थोड़ा सा देखभाल करने की जरूरत है आपके ट्रांसमिशन के ऊपर, कि अब उसमें कुछ ना कुछ वो प्रॉब्लम शो कर रहा है या मेल फंक्शन या कुछ भी प्रॉब्लम या एरर आ रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले इन शॉर्ट डिस्क्राइब करते हैं कि ट्रांसमिशन एक्चुअली होता क्या है। अब जो ट्रांसमिशन होता है ना भाई, वो एक कंप्लीट एक मैकेनिज्म होता है जिसके अंदर उसके खुद सब पार्ट होते हैं, जैसे गियर बॉक्स वगैरह भी वो उसके अंदर ही उसका सब पार्ट होता है, राइट। अब जो ट्रांसमिशन होता है ना, वो या तो कह लो कि इंजन को अलाउ करता है कि आपको इतनी स्पीड पे जो है ना वो मेंटेन करनी है, इतनी स्पीड आपको निकालनी है, ठीक है, विद द हेल्प ऑफ ट्रांसमिशन। या आप ऐसे कह सकते हैं कि जो आपका इंजन से जो पावर निकलती है ना, वो विद द हेल्प ऑफ ट्रांसमिशन वो आगे क्या करता है, कन्वे करता है या ट्रांसमिट करता है। जो हमारी गाड़ी में व्हील्स होते हैं, जो आपके पहिए होते हैं, वहां तक उस पावर को विद द हेल्प ऑफ ट्रांसमिशन वो ट्रांसमिट करता है। ठीक है, तो ये तो पार्ट हो गया हमारा ट्रांसमिशन का कि ट्रांसमिशन एक्चुअली होता क्या है। अब हम भाई डिस्कस करेंगे 4 ऐसे मेजर सिम्टम जो ये शो करता है कि आपके जो ट्रांसमिशन में ना कुछ प्रॉब्लम वो है वो शो कर रहा है। तो हमें पहले से ही सतर्क हो जाना चाहिए कि ऐसा ना हो कि भाई हम उसको आलस के मारे या लैक ऑफ नॉलेज के चलते हम उसको घसीटते रहे, चलाते रहे, और एक टाइम ऐसा है कि वो जो है बहुत ज्यादा कहीं आपका पैसा ना लगा दे, या तो पूरा का पूरा रिप्लेसमेंट में या पूरा रिपेयरिंग के अंदर। ठीक है, तो विदाउट वेस्टिंग ए टाइम वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भाई जरूर कर देना। तो भाई देखो, सबसे पहला सिम्टम्स है ये गियर। अगर आपको कभी ऐसा रियलाइज हुआ है कि आपका जो गियर है ना, जब आप गियर लगाते हो या तो वो बहुत ज्यादा टाइट लग रहा है या वो लग ही नहीं रहा है, तो ये एक मेजर सिम्टम है कि आपका जो ट्रांसमिशन है उसके अंदर कहीं ना कुछ प्रॉब्लम है या मेल फंक्शन है। ठीक है, तो अगर इस टाइप की आपको समस्या लगती है कि गियर शिफ्टिंग के अंदर, तो एक ये पहला सिम्टम हो गया कि आपका ट्रांसमिशन है वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। ठीक है, दूसरा मेजर सिम्टम है गाड़ी में जो क्लच यूज होता है। अब जो गाड़ी का जो क्लच यूज होता है ना भाई, वो बहुत ज्यादा मेजर रोल प्ले करता है। देखो, पहले इंजन आ गया, इंजन के बाद आपका क्लच आ गया, और फिर क्लच के बाद आपका आ गया ट्रांसमिशन। अब जो क्लच है ना भाई, वो क्या करता है कि आपकी जो इंजन है और जो ट्रांसमिशन है उसके बीच में इंगेजमेंट और डिसएंगेजमेंट का काम करता है। ठीक है, तो ये अगर आपका कभी जब क्लच प्रेस कर रहे हो तो या तो वो स्लिप कर रहा है, ठीक है, स्लिप कर रहा है, या फिर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, वो मतलब आपका लग ही नहीं रहा है या एंगेज ही नहीं हो रहा है। तो अगर इस तरीके की प्रॉब्लम है तो भाई कहीं ना कहीं आप समझ जाना कि आपके ट्रांसमिशन में कुछ ना कुछ मेल फंक्शन है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। ठीक है, तो ये एक दूसरा सिम्टम हो गया अगर इस तरीके का आपका क्लच का जो है प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट कर रहा है। तीसरा सिम्टम क्या हो गया भाई, फ्लूइड या जो ऑयल होता है। अब आप लोगों को पता है जैसे इंजन ऑयल होता है वैसे ही हमारा ट्रांसमिशन जो है ऑयल होता है, या इसको फ्लूइड आप बोल सकते हो, वो होता है। कई बार क्या होता है कि जब गाड़ी पुरानी हो जाती है ना, या कभी नीचे से कभी हिट कर जाए या कुछ भी प्रॉब्लम हो जाए, उनकी जो सील्स वगैरह होती है, रबर की जो सील्स वगैरह होती है, वो एक टाइम पे क्या होता है जाके वो थोड़ा खराब होना शुरू हो जाती है, या कटने वटने लग जाती है, या लीकेज प्रॉब्लम आने लग जाती है एक बहुत ज्यादा टाइम के बाद। ठीक है, तो अगर ऐसी प्रॉब्लम है, तो अगर फ्लूइड हमारा लीक कर गया, फ्लूइड प्रॉपर नहीं मिल रहा उसको फंक्शन करने के लिए, तो वहां पे ये एरर आपको शो करेगा। अगर आपका फ्लूइड ही अंदर नहीं है तो मैकेनिज्म पूरा आपका ठीक से काम ही नहीं कर रहा है, तो भाई ये आपको जो है कंफर्म आपको देखना पड़ेगा कि आपका जो फ्लूइड है उसको या तो टॉपअप कराओ, और टॉपअप कराने से पहले ये रीजन फाइंड आउट करो कि वो लीकेज प्रॉब्लम कहां से आ रही है, वो लीकेज जो है प्रॉब्लम सॉर्ट आउट होनी चाहिए, राइट। ये तीसरा सिम्टम हो गया। चौथा सिम्टम हो गया हमारी गाड़ी में चेक इंजन लाइट का। अब देखो, जो चेक इंजन लाइट होती है ना, चेक इंजन लाइट आने के ना बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, बट प्राइमरली उसका एक रीजन ये भी होता है कि आपका ट्रांसमिशन में कहीं ना कुछ प्रॉब्लम है। ठीक है, तो अगर चेक इंजन लाइट आ गई आपकी, तो भाई आपका जो है या तो आपका जो आपका वर्कशॉप है वहां पे जाके उसको जो है वो चेकअप वगैरह कराओ, क्योंकि जो चेक इंजन लाइट होती है ना, वो कभी भी बिल्कुल इग्नोर नहीं करनी चाहिए। अगर चेक इंजन लाइट आ रही है तो सबसे पहले अपना तुरंत सब कुछ काम छोड़ के जाओ और अपनी गाड़ी का चेकअप कराओ पूरा, कि प्रॉब्लम क्यों है, चेक इंजन लाइट क्यों शो कर रहा है, राइट। तो ये मेजर 4 सिम्टम्स हो गए जो ये आपको बताएंगे, पहले ही आपको आगाह कर देंगे कि आपके गाड़ी में जो ट्रांसमिशन है ना भाई, उसमें कहीं ना कुछ प्रॉब्लम आ रही है। तो पहले ही सतर्क हो जाओ और पहले ही सावधान हो जाओ कि इट्स बेटर कि हमारा जो है ना खामखा हमारी जेब पे जो है एक्स्ट्रा बर्डन पड़े, राइट। होप ये वीडियो आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर देना। थैंक यू सो मच। जय हिंद।